नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आप चैनल एसएससी एग्जाम वॉरियर पर। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाली है सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में जो आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है, इसके ऊपर कितना कंपटीशन लेवल बचा हुआ है, क्या इसकी कट ऑफ जा सकती है, कब तक इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता है। दोस्तों, ये आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। इस वीडियो में मैं आप लोगों का डिटेल से एनालिसिस देने वाला हूँ सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के कंप्लीट एग्ज़ाम के ऊपर, जिसके बाद आप लोगों को कोई अदर वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियोस की आप लोग को ऑफिशियल नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में आप लोगों का फिजिकल हो चुका है। अब फिजिकल के जो है जितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए हैं उसकी लिस्ट भी जारी कर दी गई है सीआईएसएफ के द्वारा। जो लिस्ट है आप लोग की 4 लाख के लगभग कैंडिडेट क्वालिफाइड हैं आप लोग का सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के फिजिकल एग्जाम के अंदर। अब इन कैंडिडेट का जो है आप लोग का रिटर्न एग्ज़ाम होने वाला है, लेकिन दोस्तों इसमें से आप लोगों के लगभग 70% ही एग्ज़ाम देने आएंगे, क्योंकि ऐसा लगातार देखा गया है कि एग्ज़ाम के लिए काफ़ी कम कैंडिडेट पहुंचते हैं। फिजिकल के लिए चलो जितने थे उतने पहुंच गए, लेकिन जो आप लोग का लास्ट स्टेज है इसमें आप लोग का रिटर्न एग्ज़ाम है और आप लोग का फिर टाइपिंग टेस्ट है। इसके अंदर 70%, अगर हम कंप्लीट रेशो को भी देखा जाए फिर उसके बाद हम 70% को देखेंगे। अगर कंप्लीट को भी देखा जाए कि कंप्लीट आप लोग का जितने कैंडिडेट हैं इतने कैंडिडेट अगर आते हैं एग्ज़ाम देने के लिए, तो आप लोगों को पता है इसके ऊपर अगर सीटों की संख्या की बात करें तो 429 पोस्टों के ऊपर ये आप लोग की रिक्रूटमेंट कराई जानी है, और इसके मल्टीपल बाय 10 कैंडिडेट को लिया जाना है रिटर्न एग्ज़ाम के लिए, टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो लगभग आप लोग के 4290 कैंडिडेट सिलेक्टेड होंगे, मिनिमम इतने कैंडिडेट सिलेक्टेड होंगे। अगर हम दोनों को डिवाइडेशन करें तो आप लोग का लगभग आता है 93.410। तो इतने कैंडिडेट आप लोग का ये रेशो आता है। तो लगभग समझ लीजिए आप लोग का जो कंपटीशन है वो एक सीट पर 93 कैंडिडेट का कंपटीशन है एक सीट के ऊपर। और वहीं अगर 70% 80% आप लोग की अटेंडेंस रहती है तो आप लोग का जो रेशो है वही आप लोग का एक सीट पर 75 या फिर एक सीट पर आप लोग का 70 के लगभग कंपटीशन देखने को मिलेगा। तो 70-75 कंपटीशन है आप लोग का एक सीट के अंदर। और अगर मैक्सिमम मैं बात करूं तो मैक्सिमम आप लोग का 93 यानी 93 जो है कंपटीशन लेवल है एक सीट के ऊपर। दोस्तों, जो आप लोग का एग्ज़ाम है ये डिफरेंट फेजेस में आप लोगों का कंडक्ट होने वाला है। आप लोगों को पता है 4 फेजेस में आप लोगों का एग्ज़ाम जो है कंडक्ट होगा, जो आप लोग ऑल ओवर इंडिया में होगा। और ये आप लोग का जो 4 फेजेस में एग्ज़ाम होगा इसकी डेट भी आप लोगों की निर्धारित कर दी गई थी। जो आप लोग की अब नेक्स्ट डेट बताई गई हैं एग्ज़ाम को लेकर वो आप लोग की हैं 12 जुलाई यानी 12/7। अगली जो है अब आप 7-7 दिन जोड़ लीजिए और देख लीजिए डेट क्या होगी। 19 होगी, अगली में 7 जोड़ा जाए तो आप लोग की 26 होगी, और अगले में 7 जोड़ा जाएगा आप लोग की 2/8 होगी। तो ये 4 डेटें रखी गई हैं एग्ज़ाम को लेकर। आप लोग का एग्ज़ाम इन 4 डेटों में कंडक्ट कराना है सीआईएसएफ को। तो अगर एग्ज़ाम किसी भी ऑल ओवर इंडिया में कोई भी एग्ज़ाम हुआ हो, अगर वो फेजेस में कंडक्ट होना है यानी आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो फेजेस में लेना है, किसी भी सेंटर को, सीआईएसएफ को, केंद्रीय कर्मचारी को, या फिर स्टेट गवर्नमेंट हो। स्टेट गवर्नमेंट पर ये रूल लागू नहीं होता है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के जितने भी एग्ज़ाम है सभी पर रूल लागू किया गया है कि आप लोग कोई भी एग्ज़ाम अगर फेजेस में कंडक्ट होगा तो उसमें नॉर्मलाइजेशन 100% होगा। तो इतना जरूर तय है इस एग्ज़ाम में भी आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन है, और नॉर्मलाइजेशन लिया जाएगा इस एग्ज़ाम के अंदर भी। तो आप लोग किसी भी तरीके से तय कर सकते हैं, कोई भी आप लोग का एग्ज़ाम है अगर वो डिफरेंट फेज में कंडक्ट हो रहा है तो उसके अंदर नॉर्मलाइजेशन होगा। इसके अंदर अगर नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो इसके अंदर नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आप लोग टोटल क्वेश्चंस कवर कर सकते हैं। नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, नॉर्मलाइजेशन अगर होता है तो ये कंपटीशन देखिए आप लोग का हायर कंपटीशन हो जाता है। तो अगर इतने 4 लाख कैंडिडेट में से 429 पोस्टों पर रिक्रूटमेंट करानी है तो कहीं ना कहीं आप लोगों का जो पेपर होगा वो मॉडरेट टू हार्ड लेवल का आप लोगों का पेपर कंडक्ट कराया जाएगा सीआईएसएफ के द्वारा। अब मॉडरेट टू हार्ड लेवल का जो पेपर है इसमें अगर कट ऑफ की बात करें कि आप लोग की टाइपिंग टेस्ट के लिए कट ऑफ क्या जा सकती है, तो देखिए अगर हम कट ऑफ को डिसाइड करें तो यूआर के लिए, वहीं ओबीसी के लिए, एससी के लिए और एसटी के लिए 3 कैटेगरीज में आप लोगों की कट ऑफ को मैं डिवाइड कर देता हूँ। और यहाँ पर आप लोगों के मैक्सिमम मार्क्स लिख देता हूँ कि कितने आप लोगों को रिटर्न एग्जाम में लाने ही होंगे मार्क्स। यूआर में आप लोगों को 83 प्लस मार्क्स लाने होंगे, और वहीं आप लोगों का अगर ओबीसी की बात करें तो 82 प्लस, 79 प्लस मार्क्स आप लोगों का एससी के अंदर, और 75 प्लस आप लोगों का एसटी के अंदर मार्क्स लाने होंगे।
कोई कैंडिडेट बोल रहा है 90 से ऊपर मार्क्स लाने होंगे, ऐसा नहीं है। पेपर लेवल डिपेंड करता है। पेपर आप लोग का मॉडरेट टू हार्ड हुआ तो आप लोग ये मैक्सिमम मार्क्स होंगे। आप लोग इतने मार्क्स लाएंगे तो आप लोग टाइपिंग के लिए आप लोग तैयारी कर सकते हैं, अगर आप लोग इतने मार्क्स बन रहे हैं मॉडरेट टू हार्ड लेवल के एग्ज़ाम के अंदर। दोस्तों जो ये रिक्रूटमेंट है इसके अंदर आप लोग का टाइपिंग टेस्ट भी होने वाला है। तो टाइपिंग टेस्ट काफ़ी वेरी करती है। पिछली बार भी टाइपिंग टेस्ट में काफ़ी जो अच्छे अच्छे मार्क्स वाले कैंडिडेट थे वो रिजेक्टेड हो गए थे, क्योंकि टाइपिंग टेस्ट को जो है इजी लेवल में ले जाते हो आप लोग। टाइपिंग भी एक तरीके से इसमें सिलेक्शन का ही प्रोसीजर है। तो इंग्लिश और हिंदी में आप लोगों की टाइपिंग मांगी गई है। अगर इंग्लिश की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को 35 वर्ड पर मिनट मांगा गया है, और वहीं अगर हिंदी की बात करें तो हिंदी के अंदर जो टाइपिंग है वो आप लोग की 30 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। लेकिन आप लोग ये टाइपिंग है वो 10 मिनट तक कंटिन्यू करनी है, 30 वर्ड पर मिनट। और इंग्लिश के लिए आप लोग की 35 वर्ड पर मिनट आप लोग को 10 मिनट तक कंटिन्यू करनी है टाइपिंग। तो ये आप लोग का टाइपिंग स्पीड है जो आप लोग की मांगी गई है। मैं आप लोगों को कट ऑफ के बारे में बता दिया कि कट ऑफ आप लोग कितना जा सकती है। मैंने आप लोगों को टाइपिंग के बारे में बता दिया, नॉर्मलाइजेशन के बारे में बता दिया, नेगेटिव मार्किंग के बारे में बता दिया, कॉम्पिटिशन लेवल आप लोगों को बता दिया है। सिलेबस और बता देता हूँ, सिलेबस इसके अंदर क्या है एक बार दोबारा से। तो यहाँ पर देखिए आप लोगों का जो सिलेबस है उसके अंदर सबसे पहले तो देखिए रीजनिंग आप लोग की होगी, मैथ होगी आप लोगों के लिए, जीएस आप लोगों के लिए होगी, और नेक्स्ट आप लोगों का जो है इंग्लिश और हिंदी में से कोई भी आप लोग एक सब्जेक्ट चूज़ कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप लोग का इजी लेवल का आप लोग का एग्ज़ाम है। अगर हिंदी आती है तो हिंदी कर लीजिए, इंग्लिश आती है तो इंग्लिश कर लीजिए। यानी जिन कैंडिडेट पे इंग्लिश भी नहीं आती है वो भी इसमें क्वालिफाई कर सकते हैं। सभी के मार्क्स आप लोग 25 के होंगे। आप लोग का नो नेगेटिव मार्किंग का एग्ज़ाम होगा। इस तरीके से आप लोग कंप्लीट पैटर्न को देख लीजिएगा। एग्ज़ाम का पैटर्न ये आप लोग का होने वाला है। काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के पास सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल की पोस्ट के लिए। आप लोग की काफ़ी अच्छी पोस्ट है। सैलरी इसके अंदर आप लोग की अगर मिनिमम सैलरी की बात करूँ तो आप लोग की 40 के आप लोग की यानी 40,000 सैलरी इसके अंदर मिल जाती है आप लोगों को। और काफ़ी अच्छी पोस्ट है और प्रमोशन भी इसमें काफ़ी अच्छे बेहतर तरीके से होता है। इसके अंदर देखिए आप लोग का अगर पे बेसिक पे की बात करूँ तो बेसिक पे इसके अंदर 25,500 होता है। उसके अंदर आप लोग का डीए टीए एचआरए सब मिलता है, तो आप लोग की सैलरी जो है 40 तक बन जाती है। तो ये आप लोग का कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसीजर हुआ सीआईएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का। आप लोग एग्जाम के रिगार्डिंग मैंने आप लोग को सारी अपडेट दे दी है, कंपटीशन लेवल को लेकर भी। आप लोग को अगर कोई भी डाउट बचते हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर तो आप लोग निश्चित ही आप लोग पूछ सकते हैं मेरे से। नीचे इंस्टाग्राम चैनल का लिंक दिया है, वहाँ से आप लोग मेरे से डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप लोग कोई भी कमेंट नीचे मेंशन कर सकते हैं। कमेंट जरूर कीजिएगा। कोई भी आप लोगों के अंदर डाउट बचते हैं तो आप लोगों को कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।